प्रगट हमारी काशी पड़े अकाल यूनिवर्सिटी गुरु की काशी। कलगीधर सोसाइटी बड़ू साहिब वालों चल उसारी अधीन अकाल यूनिवर्सिटी गुरु की काशी श्री दमदमा साहिब विखे साडी टीम वालों दौरा किया गया। इस दौरान श्री दमदमा साहिब विखे बन रही यूनिवर्सिटी बारे जानकारी देंदे हुए भाई जगजीत सिंह ने दसिया कि यह यूनिवर्सिटी गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज के आशे नूं मुख रखदिया होया अते गुरु काशी दे बचना सिख सखा इत पढ़ेंगे हमरे कई हजार नूं पूरा करन वास्ते बड़ू साहिब वालों देशां विदेशां दियां संगतां दे सहयोग नाल अकाल यूनिवर्सिटी दी उसारी दा काम बड़े चंगे पद्धर ते चल रहा है। हुण तक उसारी विचों 4 ब्लॉकां दी बिल्डिंग दा ढांचा पूरा हो चुका है, जिस विच 5.25 लाख क्यूबिक फीट कंक्रीट दा काम होया है। इस वक्त इस विच हॉलो ब्लॉक दी चुनाई अते अंदर दे बारीक काम पार्टीशन वॉल ते फ्लोरिंग, बिजली फिटिंग, पार्किंग लॉट, टाइलिंग अते एल्यूमीनियम दा काम चल रहा है। अगले पड़ाव विच पेविंग, टाइलिंग, ग्लास, एल्यूमीनियम, लिफ्ट, मोटर रैंप, बागवानी दे काम ते बाहरले रस्ते दे लई चंगियां सड़कां दा काम आरंभ होने लगा है। रोजाना लगभग 10 लाख रुपए का खर्चा आंदा है ते कुल बजट $100 मिलियन का अनुमानित है। बाबा इकबाल सिंह जी उचेचे तौर ते गुरु की काशी दे प्रचार अते अमेरिका कैनेडा दियां संगतां दे दर्शन लई पहुंच रहे ने। आओ प्यारी साथ संगत जीओ, पहला दी तरह हुण भी इस महान कारज विच अपना हिस्सा पाइए ते गुरु दियां बख्शीशां प्राप्त करके जीवन सफला बनाइए। गुरु गोबिंद सिंह जी, तन तन गुरु गोबिंद सिंह जी।